कायरोप्रैक्टर केयर इज अ स्कैम। ये जो आप रील्स में क्रैकिंग, पॉपिंग या चटकने की आवाजें सुनते हैं, दरअसल ये जॉइंट से गैस बबल्स के रिलीज होने की आवाजें हैं, जिससे हमें टेम्पररी रिलीफ मिलता है, बट ये आपके रूट कॉज को हील नहीं करती। इट डज नॉट फिक्स योर स्लिप डिस्क, आर्थराइटिस और सीरियस स्पाइनिंग प्रॉब्लम्स। और जो ये आपको रील्स में दिखाया जाता है कि मेल डॉक्टर फीमेल पेशेंट की स्पाइन करेक्ट कर रहा है, दरअसल ये केवल व्यूज और एंगेजमेंट के लिए है। इनके पास कोई मेडिकल डिग्री नहीं हो, ना ही ये आपके एक्सरे या MRI को इंटरप्रेट कर सकते हैं, और ये आपको ये भी नहीं बता सकते कि आपका बैक पेन मैकेनिकल है या इसके पीछे डिस्क हर्निएशन, इन्फेक्शन या ट्यूमर रूट कॉज है। रियल ट्रीटमेंट में होता है प्रॉपर डायग्नोसिस, स्कैन्स, एक्सरेज, स्ट्रक्चर्ड रिहैब एंड फिजियोथेरेपी, ना कि रैंडम क्रैकिंग सेशंस। सो डोंट मेक अ फूल आउट ऑफ योरसेल्फ एंड फॉलो मी फॉर मोर सच इन्फॉर्मेशन।